हैप्पी आफ्टरनून। तुम लोग थके तो नहीं हुए ना? पक्का? अभी तक मूव की स्मेल आई नहीं मुझे। दैट्स फाइन, इस बार अच्छा है। सो द गोल ऑफ एवरी गोल इज, दैट्स ग्रेट। चाहे भक्ति हो, चाहे सत्संग हो, चाहे मेडिटेशन हो, चाहे तुम्हारा मसूरी साइट सींग हो, चाहे तुम्हारा ट्रैवल हो, चाहे तुम्हारी स्टडीज हो, चाहे तुम्हारे चैट्स हो, बट द गोल ऑफ एवरी गोल इज टू मेक योर सेल्फ हैप्पी, एंड ओनली अ हैप्पी पर्सन कैन मेक अदर्स हैप्पी। रिमेंबर, हम दूसरों को खुश करना तो चाहते हैं कहीं, वैसे तो आज के ज़माने में इट इज़ अ वेरी रेयर कमोडिटी, हर कोई खुद ही खुश हो जाना चाहता है, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि दूसरे भी हमसे खुश हों। वी कैन स्प्रेड हैप्पीनेस अराउंड, देन द फर्स्ट असेंशियल फॉर दिस इज, फर्स्ट यू शुड बी हैप्पी। अगर तुम ही खुश नहीं हो तो यू कैन नॉट स्प्रेड हैप्पीनेस अक्रॉस अराउंड द पीपल अलॉन्ग विद होम यू आर लिविंग। So the goal of every goal is happiness, and this happiness is inside us. This happiness is invariable of what is outside. It is only related to our inside pains and pleasure determination, and then dropping it, and then living a life full of freedom of choice of our own responses. There was a black boy living in the house of a white, a 2-year boy, black boy. And during those time, the racial discrimination was on the peak of its momentum. Apartheid उस time काफी ज़्यादा था उस समय के world में, आज भी है, it is still prevailing in so many parts of world. But that little boy, 2-year-old boy, he was just, when he opened his eyes, he was under this racial discrimination in the house of a white man. He used to get lot of beats, he used to get lot of assaults, physical, mental, all sort of assaults he used to get from all the whites of that house, until one fine day he couldn't bear any more assaults and he ran away from the house. He didn't have any parents, he didn't have anyone who could take care of him, and that boy ran away from the house, and while sitting under the open sky, he just watched a balloon seller across the road. He just saw a balloon seller across the road, and that balloon seller plucked one balloon from that bunch of the balloons, a red balloon, and make it float in the open sky. The red balloon flew high, high, high in the open sky. Then that balloon seller, he plucked another balloon that was blue colored balloon, and he flew it in the open sky. That blue color balloon also, it flew very high in the sky. A boy came to him. He bought a yellow color balloon and he flew that balloon in the open sky. That yellow color balloon also flew very, very high in the sky. All this was observed by that little black boy, and suddenly he got up from his place and he came to that balloon seller. Somewhere in his subconscious mind, it was pre-programmed that only colorful things like red, yellow, green and whites, they can fly high. So he asked that balloon seller whether that black balloon can also fly, whether that black balloon on your stick of balloons, can that black balloon also fly? The balloon seller he called the boy near himself, hugged him, took that little boy in his arms, and politely, gently told that little boy, that boy, it's not the outside of the balloon that makes it fly, but it's the inside of the balloon that makes it fly. That was the awakening call for that little boy, a boy of 6 years at that time, whom world known as Nelson Mandela today. And he fought against apartheid. But the pain he underwent of that racial discrimination, and that was just a U-turn, an epiphany occurred into the life of that boy, an awakening call,
absolute mental churning at the age of 6 years. Mental churning at the age of 6 years, which shifted his focus of life, that it's not the outside of anything that makes it fly, but it's the inside of anything that can take you to the skies. Similarly, it's not the outside situation that can drop you, that can put you down, that can put you under ego, put you under anger, can put you under disappointment and frustrations, but it is always the inner condition of yourself. Already agitated inner condition, when it gets accumulated with minor agitation outside, turns into a blast. You are already agitated. Already hamara jo andar ka system hai, wo already anger mein hai. And when an anger is responded back, yeah, when an anger is complemented with another anger, it doesn't become no anger, it becomes more anger. When something wrong is given, replied back by another wrong, it cannot become right, it becomes more wrong. Two negatives in life don't make a positive. Maybe it is right in your science, but in spiritual science, two negatives make it more negative. So it's always the inside, your inside, which is already in pain, and a slight flick of some situation outside, some incident outside, and it breaks you into fire. It leads you into burning ashes. You must understand this simple faculty, that anger is nowhere an outside world. It is always prevailing inside you. Outside you can only get the stimuli. Outside you can only get those stimuli which can and which cannot, which may or which may not provoke your anger. But anger is already lying, it is already residing inside you. And if you really want to feel the freedom from fire, if you really want to feel the freedom of skies, then it's not the outside that take you to the skies, it's your inside. It's your inside state of existence. It's your inside psychological view, parameter of looking at things, your mental interpretation of so many things. There is a great writer called Harold Abbott. You must have heard his name, Harold Abbott. He wrote a very good poetry on reality of life. And he wrote there, all my life was in blues, all my life was in blues, matlab it was in pains, since I didn't had any shoes. Mere paas branded shoes nahi the. Aajkal ka problem hai na, shoes to sabke paas hote hai, lekin branded shoes nahi hai. Wash to sabke paas hai, lekin branded wash nahi hai. Mobile to sabke paas hai, lekin some high end mobile is not with me. Laptop to sabhi ke paas hoga, desktop and laptops, they have become the essentials of today's life. Lekin high end har cheez chahiye. So somewhere Harold Abbott, he wrote into his poetry, he wrote into his book, that all my life was in blues because I didn't have any shoes. Which shoes? Make sure he had many pair of shoes, but his life was in blues, rota rehta tha hamesha, because he didn't had any shoes until the day he saw do you know that poem? Yes, until a day he saw a man on the street without feet. It was his poetry. All my life was in blues because I had no shoes, until the day I saw a man on street without feet. Jiske paas joote pehenne ko pair hi nahi hai. Tum usse zyada khush naseeb nahi ho. Log milte hain mujhe to aise aise log milte hain jo rote hain hamare paas diamond ring nahi hai, 10 lakh ka solitaire nahi hai hamare paas. Are you are saying this thing, can't you thank God for giving you fingers at least? Log kehte hain ki hamare ghar mein AC nahi hai, acche gadde nahi hai. Why can't you thank God for giving me sleep at least? Gadde nahi hai to kya hua acche, AC nahi hai to kya hai? Tum poocho har AC wale se jaake, use neend aati hai kya? Mujhse hi pooch lena. No, not necessarily. Sleep is important,
fingers are important. You keep on complaining God for not giving you diamond ring, but you never thank God for giving me at least fingers. You keep on complaining the situations and situations outside for not giving me the comforts of AC and comforts of good living, but you don't thank God for giving me at least sleep. You have to check, you have to change the psychological interpretation about things you want. और जिंदगी में जरा पीछे मुड़कर देखना, जिन जिन चीजों के बिना तुम्हें चलता नहीं था उसके लिए तुमने बहुत शोर मचाया होगा ना घर में कभी, ये तो मुझे चाहिए ही नहीं, मिलेगा तो खाऊंगी नहीं, पीऊंगी नहीं, रोऊंगा धोऊंगा, जो भी तुम लोगों के डायलॉग्स होते हैं, और तुम्हें तब ऐसा ही लगता था कि इसके बिना तो सुख है ही नहीं। वो चीजें तुम्हारे पेरेंट्स ने कहीं से भी अरेंज करके तुम्हें लाके दी, बट डिड द हैप्पीनेस केम अलोंग विद इट? क्योंकि जैसे ही तुम्हें लगता है तुम किसी चीज में हैप्पीनेस को इन्वेस्ट करते हो, उसके लिए शोर मचाते हो, और उस चीज को तुम्हारे पेरेंट्स कहीं से कैसे भी अपने बजट्स को कट ऑफ करके तुम्हारे लिए लाकर अरेंज करते हैं, बट जैसे ही वो चीज तुम्हारे घर में आती है, तुमने जिसमें वैल्यूज भरी थी हैप्पीनेस की, अब ये वैल्यूज शिफ्ट होके दूसरी चीज में चली जाती है, isn't it? क्योंकि अगर ऐसा हो तो एक टेडी बियर से जो बच्चा खुश हुआ होता ना, उसके बाद कभी उसने कोई डिमांड ही ना की होती, अ लिटिल चाइल्ड, है कि नहीं? अगर एक टेडी बियर से हैप्पीनेस मिल जाती, बट एट दैट टाइम ऑल द वैल्यूज, ऑल द एक्सपेक्टेशन ऑफ हैप्पीनेस वर फ्रॉम टेडी बियर, बट एज सून एज द टेडी बियर अराइव्ड, द वैल्यूज डिपार्टेड एंड द वैल्यूज वर नाउ इन्वेस्टेड इन अ रिमोट कंट्रोल कार. When the remote control car came, the values shifted from that car to bicycle, to tricycle, anything. और बचपन से ये सिलसिला हम देखते आए हैं, बचपन से. And still date, आज तक जो चीज में तुम happiness सोचते हो कि इससे हमें खुशी मिलेगी, because you are looking in outside world. And it is going to shift. It is bound to shift because outer world is like that only. तुम्हारी आउटर वर्ड से जो हैप्पीनेस की प्रोसीजर है, हैप्पीनेस की एक्सपेक्टेशंस हैं, वो ऐसे ऑलवेज शिफ्ट होगी. दिस इज द नेचर ऑफ आउटर वर्ड, बट द नेचर ऑफ इनर वर्ड इज दैट दिस शिफ्ट नेवर हैपन्स. एक बार तुम्हें हैप्पीनेस मिली मेडिटेशन में, तो सेकेंड टाइम यू डोंट शिफ्ट टू अदर थिंग्स, तुम सेकेंड टाइम वापस मेडिटेशन में ही जाते हो, तीसरी बार वापस मेडिटेशन में. हम कितने सालों से ऐसे रिट्रीट्स में आ रहे हैं, isn't it? कितने सालों से. अगर हमारे हैप्पीनेस के क्राइटेरियाज बदलते जाते, तो रिट्रीट्स के बदले हमें, हम एक साल रिट्रीट अरेंज करें, दूसरे साल स्विट्जरलैंड का टूर अरेंज करें, ऐसा कुछ करें क्या? तीसरे साल हम वापस कहीं न्यूयॉर्क का टूर अरेंज करें, चौथे साल हम कहीं अंडमान चले जाएं, पांचवें साल लगे अब बहुत हो गया तीन चार जगह घूमना, पांचवें साल वापस शिविर के अंदर रिट्रीट में आ जाए. नो, एवरी टाइम इन द स्पैन ऑफ दिस सिक्स मंथ्स we know very clearly that if you really want to gather that force of happiness once again, you have to return back to center, you have to return back to certain retreat which can again promote you and which can again provoke you, which can invoke you, that you have to slip into center, you have to get back into your inner source, you have to get back into your inner residence, actual residence, to find out that eternal happiness. And in between these 6 months, we are always busy in planning the next retreat, isn't it? 6 महीने में तो retreats arrange होती है, and then within these 6 months, we keep on, nowadays we keep on going to communities and clubs and all that for spreading this awareness. And then again, by the 2 months are left, we are busy with these things. Because we very clearly know that if you want to attain something, you have to work inside, not outside. And inside working is possible when you sit like this. तुम कभी घर पे ऐसे बैठते हो क्या? कभी बैठोगे? बैठते नहीं हो. कभी बैठने का प्लान करते हो कि नहीं, कि जिंदगी ऐसे ही निकाल देनी है तुम लोगों को, 6-6 महीने में हमसे मिलोगे तब ऐसे जबरदस्ती 3 दिन बैठोगे और फिर चले जाओगे, कि नहीं घर पे भी थोड़ा यू थिंक यू शुड गेट कनेक्टेड इन विद योर इनर सोर्स, ऐसा तुम्हें लगता नहीं है कभी? बिकॉज सी दिस इज मोमेंटरी, राइट नाउ यू आर एंजॉयिंग, आई नो, जैसे मैंने पूछा यू आर हैप्पी, यू ऑल सेड येस, बट दिस हैप्पीनेस इज समथिंग फ्रॉम योर साइड, थोड़ा थोड़ा तुम्हारी तरफ से और थोड़ा थोड़ा हमारी तरफ से भी है. बिकॉज इफ आई क्रिएट डल सेशंस, आई डोंट थिंक यू विल बी हैप्पी. If I create dull meditations, I don't think you are going to be happy. If these people keep on only,
नो नो भक्ति कुछ आए ना, समझो अलाप ही गाते रहे, खाली अलाप अलाप अलाप, जैसे सुबह गा रहे थे ना कुछ, वो मन्ना डे का सॉन्ग था कुछ, सुबह गा रहे थे पिक्चर का ये, तो अगर ऐसा ही गाते रहते तो फिर क्या तुम लोग इंजॉय कर पाते? नो. अभी यहाँ पर जो इंजॉयमेंट है, इसमें हम दोनों का आधा आधा हिस्सा है, ऐसा आधा आधा रखें, आधा, हाँ आधा कह रहे हैं, आधा हमारा है. ग्रेट, यू शुड, आधा, चलो आधा आधा रखो, कोई बात नहीं, आधा आधा. लेकिन घर पर जाकर यू जस्ट प्रैक्टिस इट वंस, एंड आई अश्योर यू फॉर दिस थिंग, तुम एक बार भी कमिंग वन वीक के अंदर इस हैप्पीनेस को तुम अपने अंदर फील कर लोगे. कहीं पर भी जिंदगी में पेन एंड प्लेजर का इंसिडेंट आए, उसे रिलीज करके राइट एंड रॉन्ग से अपने डिसीजंस डिराइव कर लोगे, इवन इन वन इंस्टेंस विद इन अ वीक, ओनली वीक, हाँ एक वीक के अंदर तुम ऐसे एक इंस्टेंस को भी रीलिव कर लोगे वहाँ जाके, तो माइंड इट, आई अश्योर यू कि वो चीज़ तुम्हारे सबकॉन्शियस में कहीं लॉक हो जाएगी, एंड यू विल गेट दिस फेथ ऑन योर सेल्फ कि यू कैन डू इट ऑन योर ओन, बिकॉज घर पे जाके जो हुआ है दैट इज़ 100% फ्रॉम योर एफर्ट. यहाँ पर तो हम दोनों का, जैसा आप लोगों ने कहा ना, 50-50 म्यूचुअल एफर्ट्स है हम लोगों के, लेकिन घर पे जाके कभी तुम इस हैप्पीनेस की स्टेट को अटेन कर लो तो समझना इट इज 100% योर एफर्ट, एंड दिस 100% योर एफर्ट एंड दिस 100% योर प्राप्ति कैन ओनली लीड यू अहेड इन दिस पाथ. बाकी तुम कितने भी सालों तक मेरे पास इन शिविरों में आते रहो, तुम लोग कितने भी दिल्ली वाले सत्संग अटेंड कर लो, कितने भी, बट अंटिल यू फाइंड योर ओन वे ऑफ प्रोड्यूसिंग दिस इनर हैप्पीनेस, ऑफ रिवीलिंग दिस इनर हैप्पीनेस, इट्स ऑफ नो यूज. हर बार तुम्हें मेरे पास आके ही हैप्पीनेस मिलती है तो आई थिंक यू आर बिकमिंग मोर एंड मोर पैरालिटिक, इजंट इट? तुम लोग पैरालिटिक होते जा रहे हो, बट यहां से मोटिवेट होके जाओ और घर पर भी इस चीज को इफ यू पीपल कैन अटेन, देन आई थिंक तुम्हारा और मेरा मिलना इन 3 दिनों में, यहां इस तरह रहना, दे आर सक्सेस. विल यू ट्राई एट होम? बट हाउ विल यू ट्राई? हाउ विल यू ट्राई? कैसे कोशिश करोगे? ये तुम लोगों को अगर नींद आ रही है तो यू प्लीज गो अवे, इंस्टेड ऑफ पुटिंग योर हेड डाउन एंड सिटिंग लाइक दैट, प्लीज बेटा यू गो एंड प्ले आउटसाइड, गो. ओके, दोपहर का टाइम है, नींद आ ही सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, किसी को भी आ रहा है, दे कैन गो. हाउ विल यू डू इट एट होम? कंपैशनेट कम्युनिकेशन. सी, तुम्हारे पास किताब है फिर भी तुम देख के नहीं बोल सकते. Chapter 9 ऑफ द बुक, तुम्हें लगा पता नहीं क्या करना पड़ेगा इसके लिए, बट तुम्हें मालूम नहीं है कि चैप्टर तक आने के लिए मुझे इतना कुछ बोलना पड़ता है. Chapter 9, कंपैशनेट कम्युनिकेशन. स्पिरिचुअलिटी जो है ना, इट इज लाइक अ परफ्यूम. तुम लोग छिड़कते उड़कते हो कि नहीं? यहाँ पे ही नहीं छिड़क रहे, मना कर रही है. स्पिरिचुअलिटी, आई टोल्ड इट टू समवन, स्पिरिचुअलिटी इज लाइक परफ्यूम. जब तुम परफ्यूम डाल के निकलते हो तो तुम्हें तो खुशबू आती है, लेकिन दूसरों को भी आती है कि नहीं? तुम लोग अगर एक स्पिरिचुअल रिट्रीट से वापस आए हो तो तुम्हें तो खुशबू आए, लेकिन यदि तुम्हारे आसपास वालों को तुम में से बदबू आए तो समझना तुमने स्पिरिचुअल रिट्रीट नहीं अटेंड की. दैट फ्रेग्रेंस हैज टू बी स्प्रेड. और ऐसा होता है ना कि आज तुम वहां से चले भी जाओ, जैसे तुम परफ्यूम डाल के किसी लिफ्ट में गए हो और फिर तुम लिफ्ट में से बाहर आ जाओ, फिर भी उस लिफ्ट में उस परफ्यूम की फ्रेग्रेंस होती है कि नहीं? होती है कि नहीं? ऐसे ही तुम उन लोगों की जिंदगियों में से स्माइल करके पसार भी हो जाओ, लेकिन तुम्हारी वो स्माइल और तुम्हारी वो फ्रेग्रेंस अभी भी उनके दिमाग पर अंकित हो जाए, मेमोराइज हो जाए, तो समझना यू आर स्पिरिचुअली अलाइंड पर्सन. स्पिरिचुअलिटी इज जस्ट लाइक परफ्यूम. जिसने छांटा है उस परफ्यूम को, स्प्रे किया है, उसे तो खुशबू आती है, दूसरों को भी आती है, और उसके वहां से चले जाने के बाद भी घंटों तक आती है. मैंने तो कितनी बार ऐसा फील किया है कि लिफ्ट में से बाहर निकल गया हो वो इंसान, हम लोग तो लगा ही नहीं पाते, लेकिन किसी ने लगाया है तो वो निकल भी गया हो तो उसके बाद भी कितनी देर तक वो फ्रेग्रेंस वहां होती है. तुम उन लोगों की जिंदगियों से दूर चले जाओ ना, या तुम उनके कनेक्शन से भी दूर चले जाओ ना, तो भी उनका स्मरण, उनकी मेमोरी तुम्हारे चेहरे पर स्माइल ले आए ना, समझना यू आर अ स्पिरिचुअल रूटेड पर्सन.
And a spiritual rooted person, how does he live his life? Compassionate communication. What is the meaning of compassion? Compassion kya hota hai? Passion to humne bahut samjha tha, tumhe yaad ho to Palitana mein. Palitana ke shivir to shuru hi shayad passion word se hui thi aur is baar aa gaya hai compassion word. What is compassion? Love, kya bola? Love, pyar karna. Unconditional has to be there. Yes, love, actually love means unconditional. Lekin ab humne love ko bhi itna conditional bana diya ki uske aage hume ye prefix jodna padta hai. Unconditional love. Actually love itself means positive vibrations, yes. Energy transformation, yes. Manish ji, what were you saying? हाँ, दूसरों के प्रति प्रेम. और दूसरों के प्रति प्रेम से भर कौन सकता है? जो पहले अपने प्रति प्रेम से भरा हो, जो पहले अपने प्रति. इफ यू आर नॉट लविंग योर सेल्फ, इफ यू आर नॉट लविंग योर फेस, इफ यू आर नॉट लविंग योर हाइट, इफ यू आर नॉट लविंग योर बॉडी, इफ यू आर नॉट लविंग योर सेल्फ ना, तो तुम कभी दूसरे को भी प्रेम नहीं कर सकते. ये बात याद रखना. फर्स्ट रिस्पेक्ट योर सेल्फ, योर आइडेंटिटी. तुम जो हो उसे रिस्पेक्ट करना सीखो, लव करना सीखो, बिकॉज यू आर वन ऑफ योर काइंड. ये बात याद रखना. You are one of your kind and you will not get another chance to live a life like this once again. You will not get a chance. Kabhi bhi nahi milega. Tumhe Grishma bankar jeene ka is height, is body, is awaaz, in parents, in siblings, in bhai behno ke saath rehne ka jo chance is life mein mila hai na, ye aage jaake similar thing, it is never going to happen. You are one of your kind. And you know there are so many things I derive nowadays. आजकल जब भी मैं बाहर जाती हूँ तो मैं ट्रैफिक के सिग्नल्स हो या ट्रैफिक का जो अरेंजमेंट है या इतने कन्वेंस एंड व्हीकल, उन सबको देख के मुझे बहुत सारे बोध मिले हैं. और उसमें सबसे पहला बोध मुझे यही मिला है कि एवरी व्हीकल पजेसेस अ डिफरेंट नंबर. व्हीकल मे बी सेम बट द नंबर इज डिफरेंट. नहीं, रेड मारुति दो लोगों के पास होगी एक जैसी, बट द नंबर्स आर डिफरेंट. सेम कार होगी लेकिन नंबर्स आर डिफरेंट. इट गिव्स मी दिस इंफॉर्मेशन दैट यू आर वन ऑफ योर काइंड. यू आर वन ऑफ योर काइंड. इंजॉय, इंजॉय योर दिस यूनिकनेस. तुम क्यों दूसरों को कॉपी करना चाहते हो? मैं इसके जैसी हूँ थोड़ी, मैं इसके जैसी हूँ. और ये कॉपी करने की डिज़ायर ना, डिज़ायर होती है ना, जिसके पास हाइट नहीं होती उसे हाइट चाहिए होती है, जिसके पास कॉम्प्लेक्शन नहीं होता उसे कॉम्प्लेक्शन चाहिए होता है, जिसके पास विजडम नहीं होता उसे विजडम चाहिए होता है. और इस तरह से तुम लोग कुछ ना कुछ जो तुम्हारे पास है ना उससे कभी सेटिस्फाइड नहीं हो, बट तुम हमेशा दूसरों से कंपेयर कर करके कर करके कुछ और कुछ और कुछ और चाहते हो. यू आर वन ऑफ योर काइंड. इफ यू डोंट रिस्पेक्ट योर सेल्फ देन नोबडी एल्स कैन रिस्पेक्ट यू. इफ यू डोंट लव योर सेल्फ देन नोबडी कैन लव यू. भाई तुम्हें ही अपने से घृणा है तो दूसरों को कहाँ से तुमसे मोहब्बत हो सकती है? हाउ कम? फिर तुम कहोगे कि हमारा तो कोई फ्रेंड नहीं है, कोई ऐसा इंटीमेट फ्रेंड, हमारी तो कोई ऐसी इंटीमेट फ्रेंड नहीं है. कहाँ से होगी? बिकॉज यू डोंट लव योर सेल्फ देन अदर्स आर ऑल्सो स्केयर्ड ऑफ लविंग यू. एंड नाउ डेज यू नो पीपल आर वेरी स्केयर्ड ऑफ स्टेइंग अलोन. तुम कभी किसी को अलोन नहीं देखोगे. पहले हम लोगों के टाइम तक भी, मतलब जब मैं भी छोटी हुआ करती थी, कभी तो हुआ करते थे ना हम लोग भी, तब आई यूज टू इंजॉय स्टेइंग अलोन एट होम. आई यूज टू, तुम लोगों के साथ झगड़ा करके नहीं हाँ, बट आई यूज टू इंजॉय माई कंपनी. समडे बैक आई वॉज रीडिंग इन न्यूज पेपर कि नाउअडेज पीपल डोंट इंजॉय देयर कंपनी. एंड वॉट डिड दे डिराइव फ्रॉम इट? दैट वेन यू डोंट इंजॉय योर कंपनी देन हाउ यू कैन एक्सपेक्ट अदर्स टू इंजॉय योर कंपनी. इसीलिए शायद कहीं तुम अकेले बैठना ही नहीं चाहते. कोई इंसान अकेले रहना ही नहीं चाहता. 7 दिन, 6 दिन के बाद एक संडे भी तुम्हें मिलता हो ना कि हम रिलैक्स करके आज घर में अकेले बैठे कुछ ये सब रिट्रीट्स को वापस रिवाइज करें, लेकिन ज़्यादा देर तक तुम अपने आप को भी झेल नहीं पाते हो. इज़न्ट इट? तुम्हें तुरंत चाहिए थोड़ी देर टीवी, थोड़ी देर मार्केट, थोड़ी देर शॉपिंग. अब संडे है तो थोड़ी देर फैमिली को तो टाइम देना ही चाहिए. तो वेयर इज़ द टाइम फॉर सोल? तुम्हारी आत्मा के लिए तुम्हारे पास समय है कि नहीं है? उस परम तत्व तक पहुंचने के लिए थोड़ा मेंटल चर्निंग करोगे तब तो पहुंचोगे. बाकी तो वो तत्व तो मजे में ही है, लेकिन मजे में तुम नहीं हो. उस तत्व तक, उस वस्तु तक, उस अस्तित्व तक पहुंचने के लिए थोड़ा यू हैव टू गिव टाइम.
अपने आप को समय देना पड़ेगा. यू आर अ सोल, तुम सोल एनर्जी, जिस एनर्जी के कारण ये बॉडी इज फंक्शनिंग, इजंट इट. कल हमने देखा ना अर्ली मैन का डेराइवेशन, के ही सॉ दैट कि देर इज सम एनर्जी इन हुज प्रेजेंस बॉडी फंक्शंस एंड इन हुज एब्सेंस बॉडी डजंट फंक्शन, बॉडी स्टॉप्स परफॉर्मिंग ऑल द फंक्शंस. तुम एक सोर्स ऑफ एनर्जी के, इस एनर्जी के कारण यू आर वर्किंग. यहाँ हम लोग के घरों में कितनी लाइट्स होती हैं, कितने पंखे होते हैं, कितने एसीज और टीवीज तो हम लोग के यूं ही चलते रहते हैं, चाहे कोई बैठा हो चाहे ना हो, लेकिन होता है ना सबके घरों में, ये सब चलता रहता है. व्हाट इज दैट, व्हाट इज लाइट, दैट इज ऑल्सो एनर्जी. व्हाट इज लाइट, दैट इज ऑल्सो एनर्जी. होती है कि नहीं, डायनामिक एनर्जी कि स्टैटिक, डायनामिक एनर्जी, कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ. तो जो एनर्जी है लाइट, लाइट इज अ सोर्स ऑफ एनर्जी, लाइट इज इन इटसेल्फ एनर्जी, और वो तुम्हारे घरों को रोशन करती है, तुम्हें राहत देती है गर्मियों में, सब कुछ करती है. हर महीने बिल आता है कि नहीं तुम्हारे यहाँ, मना करो, आता है कि नहीं, बिल पे करते हो ना? अगर ना बिल पे करो तो क्या होता है? एक दो तीन चार दिन भी ओवरड्यू हो जाए तो वो कट. द गवर्नमेंट हैज मेड दिस सिस्टम कि अगर तुम इस एनर्जी जिसे तुम यूटिलाइज कर रहे हो दिन रात, दिन में और रात में, उसको यदि तुम पे बैक नहीं करते तो गवर्नमेंट विल कट द सप्लाई ऑफ एनर्जी. लेकिन यहां पर दैट सोर्स ऑफ एनर्जी इज डे एंड नाइट सप्लाइंग ऑल द पर्सनैलिटीज, फिजिकल पर्सनैलिटी, मेंटल पर्सनैलिटी, इमोशनल पर्सनैलिटी, इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी, स्पिरिचुअल पर्सनैलिटी इज गिविंग एनर्जी टू ऑल दीज फोर सेट ऑफ पर्सनैलिटीज. कभी बिल डिमांड नहीं किया होगा इसने, डिड इट एवर डिमांडेड दैट बिल? कभी तुमने सोचा उसे बिल पे करने का? बड़ा करुणावंत होना चाहिए, नहीं लीना प्रभु ये आत्मा, के तुम इतना उसकी एनर्जी को यूटिलाइज किए जा रहे हो दिन में रात में, फालतू की चीजों को सोच सोच के, फालतू के सिचुएशंस को बार बार मेमोराइज कर करके, और उसकी एनर्जी को वेस्ट कर रहे हो, उसकी हैप्पीनेस को विदर अवे कर रहे हो, एंड देन इट इज नेवर आस्किंग यू टू पे बिल. बड़ी महिमा आती होगी आत्मा की. पहले हम लोग भी ऐसे कहते क्या महिमा है इसकी, क्या करुणा है, लेकिन फिर पता चला सारा सिस्टम ही कुछ अलग है. एंड वॉट इज द सिस्टम बेसिकली? इट इज गिविंग यू द बिगर पनिशमेंट्स. What is the system of this bundle of energy? It is giving you the bigger punishment of giving you this wandering imprisonments of lives and deaths and lives and deaths and lives and deaths. जो इतनी सारी 84 लाख तुम लोग कहते हो ना जीवा योनि में भटकने की punishment तुम्हें दी जा रही है, यहाँ पर तो 2 दिन के लिए light cut off कर दी जाएगी, तीसरे दिन तुम्हारी बुद्धि ठिकाने आ जाएगी. यहाँ इतने lives and death, lives and deaths, lives and deaths में जाने के बाद भी अभी तुम्हारी बुद्धि ठिकाने नहीं आई, तो when it is going to get enlightened? कब? If you don't wake up now, I think you will not get another chance to wake up into this lifetime. In retreat se agar tum log alarm nahi ho jate, maybe tumhara procedure thoda slow ho, lekin fir bhi in retreat se tumhe aisa nahi lagta, we should give back to our soul. Jo hame itni energy de raha hai, hame usko uske happiness se milwana chahiye. Wo happiness mein hi hai, but that happiness has been bridged, that happiness has been walled. उस हैप्पीनेस के आगे एक दीवार आ गई है, और वो दीवार किसने खड़ी की है? इमोशनल पर्सनालिटी ने. किसने दीवार खड़ी की है? उस दीवार को गिराने का काम है. एंड हाउ विल यू डू इट? हाउ विल यू डू इट? देर आर सो मेनी वेज, आई हैव टोल्ड यू इन टू दिस रिट्रीट, इजंट इट? एंड एवरी रिट्रीट इज टेलिंग यू अबाउट दीज थिंग्स ओनली. पालीताना वॉज फुल ऑफ अनकंडीशनल लव. पालीताना से हम क्या सीख कर आए थे? अनकंडीशनल लव. नकुचे थल से तुम्हें याद है क्या सीखा था तुमने? महावीर के बोध का पात्र कौन? हु इज क्वालिफाइड टू बिकम महावीर? ये महावीर थे कहाँ? बाहर थे कि अंदर? याद आ गया ना सारा? कितने अलग अलग इडर की रिट्रीट से हमने ऐसा कुछ डिराइव किया था. एवरी रिट्रीट इज ट्राइंग टू डिराइव दिस थिंग कि ब्रेक दिस वॉल, ब्रेक दिस वॉल ऑफ पेन एंड एंटर इन टू द रीजन ऑफ प्लेजर, एंटर इन टू द रीजन ऑफ हैप्पीनेस. And once you are happy, then only you can make others happy. So, as our dear Lord Bhagwan Mahavir says, Jio or
जीने दो, मीन्स लिव एंड लेट लिव. उन्होंने पहले क्या कहा, पहले जियो, मतलब पहले तुम खुश हो, पहले यू लिव योर हैप्पीनेस. हम हमेशा दूसरों को खुशी देने जाते हैं बेशक हम पेन में हो. कितनी ही बार, कितनी ही ऐसी लेडीज भी होती हैं वो आकर कहती हैं, मतलब उनका मुंह देख के मैं ऐसा लगता है कि वो पेन में है, मुझे देख के बिल्कुल पता चल जाता है कि उनका मुंह लटका हुआ है. तो आई टेल के तुम्हारा मुंह क्यों उतरा हुआ है, बट दे विल से ठीक है मैं सबके लिए काम तो कर रही हूँ ना, आई एम डूइंग इट फॉर एवरीबडी ना. शी इज ट्राइंग टू पुट एवरीबडी एट ईज, एवरीबडी इज कम्फर्ट, एवरीबडी इज हैप्पी एट हैप्पीनेस, बट शी हरसेल्फ इज नॉट हैप्पी. होते हैं ना कितने घरों में प्रॉब्लम, लेडीज थकी हुई हैं, मम्मियाँ थकी हुई हैं, लेकिन वो चाहती हैं कि मेरे इस दुख, मेरे इस पेन के साथ भी मेरे बच्चों बच्चे खुश हों. और बच्चे कभी खुश होते नहीं, क्योंकि तुम्हारे चेहरे पर अगर ये स्माइल नहीं है, तुम्हारे चेहरे पर ये रिलीज्ड एंगर नहीं दिखता उन्हें, तो दीज किड्स दे ऑल्सो अंडरस्टैंड एंड एवरीबडी अंडरस्टैंड्स द लैंग्वेज ऑफ वाइब्रेशंस. तुम्हारे पास से नेगेटिव वाइब्रेशंस आ रही है और इस नेगेटिव वाइब्रेशन में तुम चाहे कितना भी काम उन लोगों के लिए करो, बट यू कैन नॉट मेक देम हैप्पी. मेक इट श्योर, जियो और जीने दो. पहले तुम जियो, पहले तुम इस हैप्पीनेस को जियो, इसे जानो, इसमें डांस करो, इसे इंजॉय करो, और उसके बाद लेट अदर्स लिव. सो विदड्रॉइंग एंगर फ्रॉम आवरसेल्व्स इज जस्ट अ पार्ट ऑफ आवर लॉर्ड्स टीचिंग. एंगर विदड्रॉ करना तो तुमने सीख लिया, हमारे भगवान की टीचिंग का एक पार्ट हुआ है, अभी दूसरा बाकी है. इसका मतलब ना, तुमने तो जीना सीख लिया है, लेकिन दूसरों को कैसे तुम ये जीने की फ्रीडम दे सकते हो, क्योंकि अब तुम्हारे जितने भी रिलेटिव्स, फ्रेंड्स एंड और एवरीबडी इज नॉट कम इनटू दिस रिट्रीट, तो अब तुम क्या सबसे डिटैच हो जाओगे, डिस्कनेक्ट हो जाओगे? नो, यू हैव टू गिव देम देयर स्पेस ऑफ गेटिंग हैप्पी थ्रू यू. बिकॉज परफ्यूम किसने डाला है अभी, तो तुमने जो परफ्यूम डाला है, तुमने जो परफ्यूम स्प्रे किया है, उसकी फ्रेग्रेंस दूसरों तक पहुंचाने के लिए अनदर पार्ट इज स्टिल रिमेनिंग. और अनदर पार्ट कितना है, दो चैप्टर जस्ट. देखो पहले खुद को सिंथेसाइज करना ही मुश्किल है, फिर एनालिसिस तो अपने आप हो जाती है. पहले अपने तक पहुंचना ही बहुत टफ है. तुम्हें 8 चैप्टर्स लग गए पहले अपने तक, अपने को ठीक करने में. अब अपने रिलेशंस को ठीक करना इज नॉट एट ऑल डिफिकल्ट, तुम्हारे सराउंडिंग्स को ठीक करना इज नॉट एट ऑल डिफिकल्ट. एनी एनलाइटेंड सोल लाइक कृष्णा, बुद्धा, रामा, जीसस, गुरु नानक, मोहम्मद एंड परम कृपालु देव श्रीमद राजचंद्र टू नेम अ फ्यू टॉट अस टू क्लींस आवरसेल्व्स एंड कंट्रीब्यूट टू कलेक्टिव अपराइजिंग ऑफ सोसाइटी. पहले हम क्लींस हों, उसके बाद कंट्रीब्यूट टू द कलेक्टिव अपराइजिंग ऑफ सोसाइटी. जो भी तुम्हारे कलीग्स हैं, तुम्हारे ऑफिशियल्स हैं, जो भी हैं, उन सब की, तुम्हारे रिलेटिव्स, तुम्हारे फ्रेंड्स, उन सबको कलेक्टिवली अपराइज करने की तुम्हारी जिम्मेदारी है. बाय लर्निंग द स्पिरिचुअल साइंस वी अंडरस्टैंड दैट द कॉज ऑफ एंगर इज लाइंग. अब तुम बोलो ये लाइंग. एंड इफ वी विदड्रॉ द कॉज द इफेक्ट कैन नॉट रिमेन एनी मोर. कॉज इफेक्ट समझ आ गया अच्छे से, कहीं पर भी अप्लाई हो सकता है. सच अ सिंपल सॉल्यूशन टू सच बिग बिग ट्रबल्स. इफ इफेक्ट इज देयर, कॉज इज देयर. इफेक्ट इज नथिंग बट द मैनिफेस्टेशन ऑफ कॉज. इफ यू रिमूव द कॉज, इफेक्ट कैन नॉट एग्जिस्ट एनी मोर. सो बाय लर्निंग द स्पिरिचुअल साइंस वी अंडरस्टैंड दैट द कॉज ऑफ एंगर इज लाइंग इनसाइड अस. इनसाइड, इनसाइड का मतलब क्या होता है मालूम है? तुम कहोगे इतनी इजी इजी बातें पूछते हो. इनसाइड खाली अंदर, अंदर किसी कोने में. साइड साइड साइड, बिकॉज सेंटर इज फुल ऑफ हैप्पीनेस, सेंटर इज फुल ऑफ सेलिब्रेशन. माइंड इट, रिमेंबर इट. तुम्हारे अंदर भरा है मतलब तुम पूरे क्रोध से भर गए हो क्या? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं. इनसाइड, इसीलिए जब ये वर्ड मैंने लिखा ना, मैं वहीं पे जिटर हुआ मेरे को एक, वहीं पर मुझे बहुत मजा आया. सच में कितना अच्छा है कि क्रोध इनसाइड, कहीं किसी कोने में कचरा जैसा पड़ा होता है ना, ये ऐसा है. लेकिन अब हम थोड़े लालची हो गए ना ज़्यादा, इसलिए हमें सब कुछ क्लिनजिंग करनी है. घर में कोई बड़ा मेहमान आने वाला हो, और ऐसा हमारे यहाँ तो अच्छा होता ही है कि प्रॉपर सफाई जिस दिन कोई मेहमान आने वाला हो ना, उसी दिन होती है. तुम लोगों के यहाँ भी होता होगा ना, कोई अपना नियर वन आने वाला हो, तब उस दिन अच्छे से घर की सफाई काम वालियों को बोल बोल के करा लेते हैं. तो पूरी सफाई घर की, कोई बड़ा अच्छा ऊंचा मेहमान स्टेटस वाला आने वाला हो, तो तुम घर के साइड्स एंड कॉर्नर्स को भी क्लीन करते हो कि नहीं? तो सच अ डिवाइन पर्सनालिटी कॉल्ड गॉड
wants to enter your house, wants to manifest through you, then हमें ये साइड में पड़ा पड़ा, इन साइड में पड़ा पड़ा थोड़ा थोड़ा गुस्सा हमें झाड़ू से निकालना पड़ेगा कि नहीं. एंड वी आर रेडी फॉर दैट और नॉट. Inside, ye word. So again, once again, by learning the spiritual science, we understand that the cause of anger is lying in. Ko jor se bolna, inside, sight. Be expressive, क्योंकि expressions के साथ बड़ा मजा आता है. And inside us, and if we withdraw the cause, the effect cannot remain any long anymore. As we live our life like this. Aura around us becomes pure, obviously. Center तो pure है ही है. Center of existence has never been touched by any impurity. लेकिन उसके आस पास के जो circumferences हैं, उसके आस पास की जो जगह है, वहाँ पर impurity है. और उन impurities को जब आप निकाल दोगे, inside जो anger पड़ा है, उसे निकाल दोगे, तो तुम्हारे आस पास का aura कैसा हो जाएगा अपने आप? Pure, it is going to clean on it, get cleansed on its own. Aura around us becomes pure. Positive aura invokes positive vibrations, thus leading to positive thoughts and feelings. Positive aura, जैसे ही तुम्हारे आस पास की impurities दूर जाने लगती हैं, purity अंदर से invoke होने लगती है, तुम में से positive vibrations आने लगती हैं. और ये positive vibrations तुम्हें भी positive thoughts and feelings देती है और दूसरों को भी positive thoughts और feelings देती है. Isn't it? तुमने कितनी बार फील किया होगा कि कोई कोई व्यक्ति ऐसा होता है कि जिसके साथ हम ज़्यादा देर खड़े ही नहीं रह पाते. मे बी कितना ही सुंदर हो, कितना भी अट्रैक्टिव हो, लेकिन वहाँ जाकर हमें कुछ होने लगता है. और समटाइम्स एकदम से सामान्य दिखने वाले लोग, ऑर्डिनरी दिखने वाले लोग, और हमें उनके पास जाके कितना अच्छा लगता है. उनके आसपास घूमते रहे, बातें ना करें, बस उनके पास बैठे रहे जाके. या समटाइम्स जैसे मोना प्रभु कोलकाता का है, वो कहते हैं ना, बस प्रभु आपको देखते रहे ऐसा मन करता है. बोलें कि आप सब कुछ तो आप बोल देते हो, चांस का है हमारा बोलने का इसमें, लेकिन बोलने का तो मन ही नहीं करता. बस कई बार ऐसा ही मन करता है, देखते रहो, दैट्स ऑल. बोलते हो कि नहीं कभी ऐसा कि बस देखते रहो? ये देखते ही रहते हैं, मुझे समझ नहीं आते कितना सुनते होंगे. वो सत्संग में भी से वहाँ बैठे बैठे देखते ही जाएंगे. घूरना बोला था ना, क्या बोला था? घूरना अच्छा लगता. घूर रहे हैं क्योंकि प्रेम में है बस. एंड लव हैज ऑल द आंसर्स. वंस द लव एंटर्स ना एवरीथिंग गोज. प्रेम के पास ताकत है ऐसी, उनमें बुद्धि हो के ना हो, समझ हो के ना हो, वैसे बहुत है, लेकिन फिर भी शी कैन गेट अनस्पोकन मैसेजेस ऑफ दीज वर्ड्स. जिस प्रेम से वो देखते हैं, जिस जो प्रेम है तुम लोगों कितनों की आंखों में है, नॉट ओनली शी, शी इज जस्ट टू नेम अ फ्यू, बट वो प्रेम कितनों की आंखों में है, उस प्रेम के कारण ही तुम्हें जो ये वर्ड्स बोले जा रहे हैं, उसके अंदर छुपे छुपे जो अनस्पोकन मैसेजेस है ना, यू आर गेटिंग दैट. Without love, you cannot get that unspoken messages. Vibrations जब किसी व्यक्ति की प्योर होती है, तो तब तुम उनके thoughts, उनकी feelings को और ज़्यादा अपने में feel करना चाहते हो. It happens with you. होता है कि नहीं तुम लोगों के साथ? ये लोग कहते हैं ना, पूरा हफ्ता मंडे की प्रतीक्षा में निकल जाता है. मंडे इज देयर कॉल टाइम. तो मंडे को कॉल करने के लिए एक से दो, एंड वन टू टू, आई थिंक कौन, ये सभी लोग ऐसा ही बोलते हैं कि एक में पाँच से हम सारे बैठ जाते हैं. मतलब हर कोई अपने अपने घरों से, एक बजने में पाँच मिनट पर हम फ़ोन लेकर बैठ जाते हैं कि बस एक बजे और फ़ोन करें. और अब आठ अलग अलग लोग एक में पाँच बजे मिनट पर बैठ जाएंगे इस बेवकूफ़ी के साथ कि एक बजे और हम फ़ोन करें, कितनों का चांस लगेगा? और कितनी सिंपल, कितनों का? एक का ही. और कितनी सिंपल सी बात है ना, कितनी सिंपल. मैंने उस दिन भयू को बोला, भयू ऐसा ऐसा बोल रहे थे वो लोग कि एक में पांच से हम लोग वेट करते हैं, कि तो उन्हें इतनी बुद्धि क्यों नहीं चलती कि एक के बाद एक करें? बट देन लव ब्लॉक्स योर माइंड एनर्जी. बस तुम करना चाहते हो, एक बजने में पाँच मिनट से अगर फ़ोन लेकर बैठे हुए हैं, एक के बाद कॉल वेटिंग में इतने फ़ोन चले जाते हैं, इतने फ़ोन चले जाते हैं. एंड देन पहले तो कुछ ऐसा था कि एक बार तुमने फ़ोन ट्राई कर लिया तो दोबारा नहीं करना. बट ये प्रेम में ऐसी बुद्धि जाती है ना इन लोगों की, तो एक से दो तक कॉन्स्टेंट इन लोगों के फ़ोन चलते हैं. और बात क्या करते हैं मालूम है? किसी दिन रिकॉर्ड करके तुम लोगों को सुनवाएंगे. इट इज़ सिंपली अ फन टाइम. मतलब इनकी बातों में जो प्रेम होता है ना, वो जो हम पहले एक भक्ति नहीं गाते थे, तुम लोगों को याद हो कि नहीं? ये तो प्रेम की बात है,
ये आशिकी सबके बस की बात नहीं होती, ये प्रेम करना भी ना सबके बस की बात नहीं होती। तुम्हारा अहंकार तुम्हें प्रेम करने ही नहीं दे सकता। ये सब जो गोपियां ऐसे प्रेम में लगी हुई हैं ना, प्रेम कर रही हैं ना, इट सिंपली शोज कि उनका अहंकार कम हुआ है। और अहंकार कम होना इट सेल्फ मीन्स कि इनकी इतनी इनर प्योरिटी हो चुकी है। द लव दे आर स्प्रेडिंग अराउंड पीपल, पीपल हु आर लिविंग अराउंड, दैट इज ऑल्सो रियली वर्थ अप्रिशिएटिंग। लव कैन रियली क्रिएट मिरेकल्स। आई वॉज वंस रीडिंग स्टोरी ऑफ अ लेडी। इट हैपन्स। There was a lady who, into this compassionate feeling of love towards children, went to some filthy rich businessman in Kolkata. I think you understand who this lady is. Who? Mother Teresa. Mother Teresa ki zindagi ki asli kahani hai ye. When she was about, because she saw that suffering of a dying man on the streets of Calcutta, tumhe malum hoga ye sab to, when she saw a dying man suffering on the streets of Calcutta, there was so much of epiphany that occurred inside her, and there was so much of mental churning that her shift changed, the belief of her shift changed totally. Aur usne socha ki I want to dedicate my life for the cause of these poor people. और सबसे पहली बार when Mother Teresa came out to a very very rich person in Kolkata, she went to his house demanding for some funds for that person, for her children, those underprivileged children. She went to ask for some donation, and she went in front of that filthy rich person and said that please give something for my children. She didn't went with a parchi and didn't went with a big bag to give something very big amount, but she humbly went to that rich person and asked him to please give me some donation for my children. They are suffering, they are poor, they are undernourished. I want to serve my life for their upliftment. That rich person, as all the rich person, they have some arrogance into their attitude, and there are so many such beggars keep on coming in the name of donation. They are usually fulfilling their own personal motives. So this man thought that this lady has also come here to fulfill her some personal motives. Till that time she was not famous, this was her first venture, how she collected the first donation. So till this time nobody knew she is mother going to be Mother Teresa, and she asked that man, please give something for my children. I want to serve them, I want to serve these underprivileged children of our community. And that rich man, you know what did he do? He spit into these hands. He spit, okay, you want something? Take this. He spit into hands of this lady called Mother Teresa. And this is Mother Teresa. What did she did? That is more important to know. She saw it. She smiled. She rubbed it with the sari she was wearing. And she again said, what did you give? I will keep it for myself. Now give something for my children. That's why world knows such people as Mother Teresa. कहीं ego ही नहीं था. जो तुमने दिया वो मैं अपने लिए रखती हूँ. I'll keep it for myself. Now give me something. And that person was the biggest. He was so much touched by this reaction and this response of Mother Teresa that he was the biggest donator of missionaries of this Mother Teresa ka jo bhi chal raha hai aaj ki date mein. Total donation, maximum donation, that legacy is still followed. Love can create miracles. Love has created miracles. It is love only which can bring in the transform. Your form is transed, it is changed. जो अब तक तुम सोचते थे उसमें से कुछ shift हो जाए, that is called transform. अब तक तुम्हारा form जो सोचा करता था कि ऐसा होना तभी मैं सुखी हूँ, लेकिन आज से तुमने कुछ अलग ढंग से सोचना शुरू किया कि there are two major navigators of my life also, and they are pain and pleasure. But I must live life
with the navigators of right and wrong. तुम्हारा दृढ़ विश्वास हुआ इस बात पर और तुमने उसको apply भी किया. The moment has arrived when your personality has been transformed. तुम्हारा पहला form था pain and pleasure and you are transformed into right and wrong. But it can be done through loving yourself. तुम अपने से ही चिड़चिड़े रहोगे, मुझे क्यों इतना गुस्सा आता है, मैं क्यों हमेशा इतना चिड़चिड़ा रहता हूँ, आई डोंट लाइक माई सेल्फ. लेकिन अगर तुम अपने से ही प्रेम नहीं करोगे तो अपने को चेंज कैसे करोगे, ट्रांसफॉर्म कैसे करोगे? और ट्रांसफॉर्म नहीं करोगे तो इस वॉल को ब्रेक कैसे करोगे? तुम इमोशनल पर्सनैलिटी पर उठती इन अपसेट वेव्स को हटाओगे कैसे? Since man is a social being, he has to live with people around who keep on continuously supplying the stimuli. For all the people who really matter into our lives, we need to undergo compassionate communication to create a stress-free living among our relationships. Compassionate communication, a communication which has arisen out of love, not of compulsion. Not of any compulsion कि अब साथ में रहते हैं तो टाई अप तो करना ही पड़ेगा ना. Not out of compulsion but out of love. An attitude which has been arisen out of love not compulsion, that attitude is called compassionate. And you can go to any extent to communicate to that person. You can go to any extent dropping all your egos and expectation on the way to enter into that sort of communication. आज की डेट में तो हमारा ईगो कई बार इतना ज़्यादा होता है कि वो तो बहुत दूर चला के आप कैसे बात करें. लेकिन यू कैन गो टू एनी एक्सटेंड एंड नाउ अ डेज आई रियलाइज द वर्ड इज़ नॉट फार अवे. वर्ड हैज़ बिकम सो स्मॉल. तुम एक कॉल मारो और सामने वाला हाजिर है. तुम एक क्लिक मारो और सामने वाले के पास तुम्हारी बात, हृदय, तुम्हारा सब कुछ पहुँच गया. Everything is possible in today's world. The need of the hour is you should be compassionate and you should be entering into this compassionate communication, the communication which arises out of love for the other person, not compulsion. This compassionate communication includes three steps. और हाँ, compassionate communication तक आने से पहले क्या क्या कितना procedure हो जाना चाहिए. The goal of every goal is happiness. उसके बाद recognize your cause, anger. Anger को recognize किया, उसके बाद तुम पहले ये तो देखोगे ना कि मैं गुस्से में हूँ. उसके बाद mindful, लिखना हो तो लिख लो, because this is the step. First, make sure the goal of every goal, अगर मैं गुस्से भी हो रहा हूँ तो happy होने के लिए. What a foolish statement. Goal of every goal is happiness. ये तो तुम्हारा पंचलाइन होना चाहिए. उसके बाद अब तुम्हें गुस्सा आया तो उसे रिकॉग्नाइज तो कर लिया कि गुस्सा आ गया मुझे. वायलेंट एंगर, इंटरनल एंगर, फिजिकल एंगर, इमोशनल एंगर, इन्वर्टेड एंगर, कोई भी एंगर तुम्हें आ गया उसे रिकॉग्नाइज कर लेना. रिकॉग्नाइज करने के बाद सीधा कॉज ढूंढने जाना है क्या? माइंडफुल ब्रीदिंग. रिकॉग्नाइज कर लिया कि क्रोध मुझ में आ गया है तो सीधा, तुम्हारे घर में आग लगी है तो अब सीधा बुझाना है उसे, पहले उसे कम से कम थोड़ा शांत करना है, उसके बाद सामने वाले से बात करने के लिए आगे एंटर होना है. सो रिकॉग्नाइज योर एंगर कि इट इज़ वायलेंट एंगर या इट इज़ पैसिव एंगर, कुछ भी रिकॉग्नाइज किया. उसके बाद माइंडफुल ब्रीदिंग. माइंडफुल ब्रीदिंग से क्या होगा, तुम्हारे बॉडी के जो भी पार्ट स्ट्रेस्ड हैं उन्हें तुम रिलीज करोगे. इजंट इट, जरा रिलीज हो गए, तुम खुद ही एंगर में हो तब तुम उस एंगर को एनालाइज करने जाओगे तो तुम्हें गलती हमेशा सामने वाले की लगेगी, बी श्योर. लेकिन जरा ऐसे सिंथेसाइज कर लो अपने साथ, यू सिंथेसाइज, अपने आप से अपना नाता जोड़ो. उसके बाद अब तुम एनालाइज करने जाओ कि आखिर गलती किसकी थी, तो यू विल अंडरस्टैंड देयर आर टू सेक्शंस. वन इज कॉल्ड प्राइमरी कॉज एंड अदर इज कॉल्ड सेकेंडरी कॉज. एंड सेकेंडरी कॉज होल्ड्स नो वैल्यू टू अस नाउ, इजंट इट. सेकेंडरी कॉज होल्ड्स नो वैल्यू टू अस, हमारे लिए वैल्यू किसकी है? प्राइमरी कॉज. प्राइमरी कॉज में क्या आया? यू हैव टू ड्रॉप दैट ईगो एंड एक्सपेक्टेशन. तो क्या क्या बना हमारा? सबसे पहला हमने रिकॉग्नाइज किया एंगर को. एंगर को रिकॉग्नाइज करने के बाद माइंडफुल ब्रीदिंग. माइंडफुल ब्रीदिंग से जब हम थोड़े रिलीज हुए उसके बाद हमने कॉज रिकॉग्नाइज किया
कि कॉज प्राइमरी कॉज क्या था तो हमें पता चला हमारा ही ईगो और हमारी एक्सपेक्टेशन थी, उसे भी हमने शेड कर दिया। अब हम लोग कितने रिलीज हो गए, ऑलमोस्ट हम काफ़ी रिलीज हो गए, लेकिन सामने वाला इंसान तो अभी रिलीज नहीं हुआ ना। तुम्हारा तुम्हारे फ्रेंड से झगड़ा हुआ है, तुमने तो इस रिट्रीट को अटेंड किया, तुम तो रिलीज हो गए, लेकिन सामने वाला तो अभी नहीं हुआ रिलीज। तो अब तुम्हें उसके लिए क्या करना है, दैट इज नाउ गिवन हेयर। अपने लिए क्या क्या करना था, रिकॉग्नाइज कॉज, माइंडफुल ब्रीदिंग, एंड देन रिकॉग्नाइज द कॉज ऑफ एंगर, रिकॉग्नाइज एंगर, देन माइंडफुल ब्रीदिंग, एंड देन रिकॉग्नाइज कॉज ऑफ एंगर, एंड दैट इज ऑलवेज ईगो एंड एक्सपेक्टेशन। एंड नाउ यू एंटर इन टू योर कम्युनिकेशन विद योर फ्रेंड और रिलेटिव। हाउ विल यू एंटर, यूजुअली ईगो होती है हमारी, वो बात करेगा, मैंने तो रिलीज कर लिया अपने आप को, अब वो बात उसका मन होगा तब बात कर लेगा, या उसका मन होगा तो बात कर लेगी। हेयर इट इज स्पेसिफिकली रिटन, कॉल, कॉल मतलब यू कॉल, यू हैव टू कॉल एंड फिक्स अ मीटिंग, मिलो कहीं, कैफे कॉफी डेज है तुम्हारे यहाँ के नहीं है ना, हर जगह कैफे कॉफी डे का मतलब ही ये होता है जहाँ पर ऐसा सब कुछ सेटलमेंट किया जाता है ओवर अ पीस ऑफ कॉफी, होता है ना उनका, एनीथिंग कैन हैपन ओवर अ, उनका क्या है पंचलाइन, ऐसा ही कुछ है ना, हाँ हाँ हाँ, अ लॉट कैन हैपन ओवर अ कप ऑफ कॉफी, सो अ लॉट ऑफ कंपैशनेट कम्युनिकेशन कैन हैपन ओवर अ कप ऑफ कॉफी। कॉल एंड फिक्स अ मीटिंग फ्रॉम योर साइड विद इन अ वीक, विद इन अ वीक। तुम्हारा किसी के साथ कोई झगड़ा हुआ है, तुम्हें पता चला मंडे को झगड़ा हुआ है, यू टेक टू डेज, पहले तुम दो दिन अपने लिए ले लो माइंडफुल ब्रीदिंग एंड ये सब कर करके अपने एंगर को रिलीज करने के लिए, एंड देन विद इन अ वीक मीन्स बिफोर नेक्स्ट मंडे अराइव्स तुम कॉल एंड फिक्स अ मीटिंग। हो सकता है कि नहीं, वेरी टफ, बड़ा ईगो को झटका लगेगा, नहीं नहीं लगेगा, इट कैन बी डन। अब जब वो आ जाया, वैसे वो भी थोड़ा ईगोइस्टिक होगा, उसने रिट्रीट भी अटेंड नहीं किया, आएगा मुंह फुला के, हाँ बोलो क्या है, क्या है, क्यों आऊँ ये, लेकिन चलो समझ लो देयर इज स्टिल लव फ्रॉम दैट साइड ऑल्सो। तो वो आ जाए तो लिसन विद लव, लिसन विद लव, तुम्हारी तरफ से कैसे लिसनिंग होनी चाहिए कंपैशनेट कम्युनिकेशन के अंदर, बी श्योर कि तुम तो रिलीज हो चुके हो पर सामने वाला भी रिलीज नहीं हुआ, वो अभी भी तुम्हें सुनाना चाहता है, तुमने तो रिलीज कर दिया अपने आप को, बट दैट पर्सन, दैट फ्रेंड, दैट रिलेटिव, ही और शी स्टिल वॉन्ट्स टू मेक यू लिसन समथिंग, कुछ ऐसा ताना वाना देना जरूर चाहता है वो, होता है ना ऐसा, तब तुम्हें कैसे सुनना है, तुम जाओ वहां और शुरू कैसे करोगे, वो मैं रिट्रीट अटेंड करके आया हूं, मुझे बोला है ऐसे, हाँ रिट्रीट अटेंड किया, मुझे बोला है कि कंपैशनेट कम्युनिकेशन करना है, सो आई फिक्स्ड इनटू अ वीक्स टाइम, सो टिक दैट कॉलम कि मैंने एक वीक के अंदर अपॉइंटमेंट फिक्स कर ली। अब बोल तुझे क्या बोलना है, जल्दी बोल, इज इट द वे ऑफ कंपैशन, नहीं तो फिर आईपॉड डाल लेना, बोलो बोलो तुम्हें क्या बोलना, फटाफट बोलो, इतना टाइम थोड़ी होता हमारे पास, लेकिन फिर भी कैफे कॉफी डे में तो घंटा होता है। लेकिन व्हाट डज अ कंपैशनेट कम्युनिकेशन मींस, कंपैशनेट कम्युनिकेशन मींस तुमने मीटिंग तो फिक्स करी है बट यू हैव टू लिसन विथ लव, क्योंकि उसकी तरफ का एंगर रिलीज नहीं हुआ। लिसन विदाउट एनी जस्टिफिकेशन, बीच में उसे कोई एडवाइस दिए बिना, उसकी बातों को जस्टिफाई किए बिना, उसकी बातों को क्रॉस किए बिना, सिंपली लिसन, सिंपली नंबर वन क्या, लिसन विथ लव, नॉट दैट के ठीक है बोलो बोलो जल्दी बोलो, मुझे कहना था मैंने कह दिया, मैं अटेंड करके आया हूँ, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, तुम्हें कुछ है तो बोलो, ऐसे नहीं, सिंपली कि आई हैव कम फ्रॉम अ रिट्रीट एंड आई फील इट इज़ अ वंडरफुल फीलिंग टू स्टे इन हैप्पीनेस ऑल द टाइम एंड आई विश यू कैन ऑल्सो रिलीज योर एंगर इन दिस मैनर, सो लेट्स एंटर इन टू अ हेल्दी डिस्कशन लाइक दिस, एंड देन he or she they must be saying something you are not very happy also about, but then at that time let them speak, let them vent out, tumne to mask meditation se vent out kar diya, isn't it, lekin unhone thodi abhi vent out kiya hai, they need some place to vent out, to unhe bol lene do, unko bolne do, wo jab bol le uske baad apni koi baat karni hai to karo, beech beech mein tok tok ke unhe roko mat, let them speak speak speak। When a person speaks, speak, speak, speak for 5 minutes ना एक साथ without your cutting their sentences, वो शांत हो जाता है अपने आप।
पाँच मिनट से ज़्यादा तो देर आर वेरी रियल पीपल लाइक अस जो एक साथ दो दो घंटे बोल सकते हैं, लेकिन पाँच मिनट भी अगर कोई अपना एंगर भड़ास बोल ले, अगर तुम बीच में ना बोलो तो, हाँ, बिकॉज तुम बोलोगे तो वो भड़ास बढ़ेगी. डोंट बी जजमेंटल, डोंट एडवाइज, डोंट करेक्ट, नथिंग, जस्ट लेट देम स्पीक. इतना करने के बाद हो सकता है तुम्हें लगे कि वो जो भी बोल रहा है उसमें झूठ भी है. ऐसा होता है कई बार, तुम फॉरगिव कर देते हो किसी को, सामने वाला आता है वो झूठ भी बोलता है. इस टाइम पे तुम्हें अपना माइंडफुलनेस ज़रूर कंट्रोल में रखना है, क्योंकि वो झूठ बोल रहा है, वो कुछ ब्लेम लगा रहा है, और उस टाइम तुम एंगर में चले जाओ बाई चांस, सो अनदर फाइट विल अराइज आउट ऑफ इट, इजंट इट. तुम आए थे कंपैशनेट कम्युनिकेशन के लिए, लेकिन यहीं से एक दूसरी फाइट शुरू हो जाएगी. बी अवेयर कि घर पर अकेले काम करना तो आसान था, दो दिन में तुमने अपना एंगर रिलीज कर दिया, लेकिन अब उसके साथ हो सकता है वो कुछ ऐसा बोल दे जिसके कारण तुम्हारा एंगर प्रवोक हो जाए. यू हैव टू अंडरगो माइंडफुलनेस. तुम्हें शांत और काम रहना पड़ेगा. इसीलिए आई सेड एक वीक लेना पूरा, हड़बड़ी मत करना, आए हैं ना अब तो सब कुछ हो जाएगा. और इनफैक्ट देयर वॉज अ वेरी स्वीट कमेंट टुडे कि आज मुझे इतना मज़ा आया ये रिट्रीट का, जो भी सुन के समबडी टोल्ड मी कि इतना मज़ा आया कि नाउ आई एम डेस्परेटली वेटिंग कि कब ऐसा एंगर का कोई सिचुएशन आए. नाउ आई एम डेस्परेटली वेटिंग कि ऐसा कब कोई सिचुएशन आए कि जब ये सारी घटनाएँ दुर्घटनाएँ घटे और मैं इस सबको मतलब ऐसे वन वन करके पास करो. बट दिस इज स्पिरिट. आई बिलीव कि ऐसा स्पिरिट भी होना चाहिए तुम लोगों में कि तुम अब नेक्स्ट सिचुएशन की वेट करो. अब तुम कहो आओ सिचुएशंस कितनी ताकत है तुम्हें, मैं भी देखता हूँ. नाउ दैट टाइम शुड कम. लिसन विद लव, डोंट बी जजमेंटल, गिव फुल टाइम. उसको पाँच के बदले 10 मिनट भी लग जाता है, लिसन प्रॉपरली एंड देन बॉन्ड द रिलेशनशिप्स. इन रिलेशन को ये नहीं कि तुम गए तो थे कंपैशनेट कम्युनिकेशन करने, कम्युनिकेशन मीन्स यूनियन करने, लेकिन तुम वापस आते हो अपने रिलेशंस को और तोड़ के. नॉट दैट. इन एनी वे यू शुड बी सो मच मैच्योर, सो मच इंटेलेक्चुअली एंड इमोशनली मैच्योर पर्सन कि कहीं से किसी भी वे से अगर बात बिगड़ भी रही है तो भी यू शुड बी हैंडलिंग इट फाइनली टू बॉन्ड अप द रिलेशन, नॉट ब्रेक अप द रिलेशन. क्योंकि कई बार ऐसे सिचुएशंस में रिलेशंस ब्रेक भी हो सकते हैं कि सामने वाले में इतना गुस्सा है और तुम जेल ही नहीं पा रहे, क्योंकि तुम थोड़े महात्मा हो गए हो 3 दिन के शिविर अटेंड करके. यू हैव नॉट टर्न इन टू अ सेज, इजंट इट. हो सकता है तुम्हारा टॉलरेंस लेवल भी चला जाए. सो फर्स्ट बी श्योर कि तुम किसको कन्फ्रंट करने जा रहे हो. इफ़ यू नीड हायर लेवल ऑफ पेशेंस तो उसे घर से ही कॉन्टेम्पलेट करके फिर जाना. बट मेक श्योर वंस यू रिटर्न फ्रॉम दैट कम्युनिकेशन, कंपैशनेट कम्युनिकेशन, योर रिलेशनशिप्स आर बॉन्डेड नॉट ब्रोकन. सो कॉल एंड फिक्स अ मीटिंग. हु विल कॉल? लिसन विद लव, पॉसिबल? बॉन्ड द रिलेशनशिप्स पॉसिबल है कि नहीं है? वेरी गुड. सो टिल नाउ वी हैव कम टू व्हाट कंक्लूजन? दैट वेन एवर एनी सिचुएशन ऑफ एंगर अराइज, रिकॉग्नाइज एंगर, माइंडफुल ब्रीदिंग नंबर टू, नंबर थ्री रिकॉग्नाइज कॉज ऑफ एंगर दैट इज ऑलवेज इन साइट. रिकॉग्नाइज कॉज ऑफ एंगर विच इज ऑलवेज इन सब किसी कोने में पड़ा हुआ है. देन कंपैशनेट कम्युनिकेशन, दैट इज द फोर्थ असेंशियल थिंग. क्योंकि तुम्हारे आस पास के लोग दुखी होंगे तो तुम भी सुख से नहीं जी पाओगे. एंड कंपैशनेट कम्युनिकेशन शुड एंड अप बाय बॉन्डिंग द रिलेशनशिप्स, नॉट ब्रेकिंग इट. इट कैन बी डन. सुनने में तो लग रहा है कि बड़ा ईजी है, बट प्रैक्टिस इट. प्रैक्टिस भी करोगे तो इट कैन हैपन. एंड इट इज पॉसिबल दैट यू मे फेल वंस और ट्वाइस. ऐसा हो सकता है जिंदगी में हम एक दो बार स्टार्टिंग में फेलियर को फेस करें, ऐसा हो सकता है. बट लर्न फ्रॉम योर फेलियर्स. अपने हर फेलियर्स को, डू यू पीपल हैव हैबिट ऑफ लाफिंग आउट ऑन योर फेलियर्स? आई हैव दिस हैबिट. नो, आई यूज टू लाफ एंड आई स्टिल लाफ ऑन माई फेलियर. अगर मेरे से कोई गलती होती है, आई डोंट मेक ट्रेजेडीज आउट ऑफ माई फेलियर, आई मेक कॉमेडीज.
I really don't make tragedy. मेरे को रोते चिल्लाते पटकते पाँव नहीं देखोगे तुम लोग. I always laugh. Oh, I made such a foolish mistake this time. I make such a foolish thing. I pass such a foolish comment. I was such a fool to be in such a anger in front of such a person. And I laugh over my anger. Because I have cultivated this habit into my personality that I make comedies out of failure, not tragedies like you. और तुम लोग तो खैर सक्सेस में भी ट्रेजेडी बनाते हो या हम लोग तो फेलियर में भी कॉमेडीज बनाते हैं. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन व्हाई यू आर सिटिंग देयर एंड आई एम सिटिंग हेयर. बिकॉज आई हैव कल्टीवेटेड माय पर्सनालिटी इनटू सच अ पर्सन वेयर आई कैन मेक कॉमेडीज आउट ऑफ माय फेलियर्स. नो मैटर आई रियली स्टिल अभी भी कितनी ऐसी गलतियों को मैं मजाक उड़ाती हूँ अपना. कितनी बार कल वो रिमोट फेंकने की दुर्घटना आई डिड क्राइड ओ नो मेरे से भी ये पाप हुआ है. मैंने भी रिमोट फेंक फेंक के टीवी तोड़े हैं. मैंने ऐसे रो के बोला. आई एंजॉय इट एंड आई वेरी सेंसिबली नो दैट आई एम टॉकिंग इन फ्रंट ऑफ सो मेनी पीपल हु कैन गो एंड लीक दिस न्यूज आउटसाइड. बट आई एम नॉट वरीड बिकॉज आई मेक कॉमेडी आउट ऑफ एवरी सिचुएशन. आई मेक कॉमेडी आउट ऑफ माई एवरी फेलियर्स. आई मेक इट अ पॉइंट टू लर्न अनदर लेसन. आई वॉन्ट टू पुट इट इन टू माई एक्सपीरियंस डायरी that I have learned another lesson from my this mistake. That's all. And when I am learning a lesson, how can it be a failure? जब मैंने अपने किसी failure से lesson सीख ही लिया, तो is it a failure or success? हाँ कंदप, is it a failure or success? Sure, तुम थक गए हो? Mentally ठीक हो ना? Physically तो see it is very very obvious. तुम लोग तो बहुत अच्छे हो कि इतने इतना बैठते हो. हम लोग तो सो ही जाते थे. नहीं संजीव प्रभु, ध्यान में तो हम सीधा सो जाते थे. मतलब हम लोग वेट करते थे इम्पेशेंटली कब ध्यान शुरू हो. नॉट बिकॉज वी वर वेरी पैशनेट अबाउट मेडिटेशन, लेकिन हमें मालूम था ध्यान शुरू होगा ना फिर हमारे जो मास्टर है ना वो भी आंखें बंद करके बैठ जाएंगे. किसी को पता नहीं होगा और हम आराम से सोएंगे. है अभी ध्यान का राउंड छोटा सा. तुम लोगों को वापस मैजिकल एक्सपीरियंस चाहिए कि नहीं? 15-20 मिनट का एक छोटा सा राउंड है. रिफ्रेश कर लो. लास्ट दिन झेलना है तुम्हें. कल तो तुम लोग आराम से कैंपटी फॉल में नहा के अपने आप को रिलीज कर लेना. मेंटली यू आर एट ईज. फिजिकली तो कंफर्ट देखो. इट इज कंगे सारे इसके ये नए नए फ्रेंड्स. वो कंगे भविष्य आया ही नहीं. वो अच्छा मुंह छुपा के बैठता है. इट्स ओके ओके नो प्रॉब्लम. तुम लोग बैठे हो ना वही बहुत है. और तुम लोग तो सो भी नहीं सकते क्योंकि अब तुम लोग मेडिटेशन करोगे ना तो ये वॉल्यूंटर घूमेगा. इसलिए तुम लोग सोने की मत सोचना. मेडिटेशन में तुम्हारे पास चांस नहीं है सोने के लिए. मेडिटेशन इज अ मैजिकल एक्सपीरियंस. यू हैव टू एंजॉय. प्लीज एंजॉय इट. सो यू हैव टू मेक कॉमेडीज आउट ऑफ योर फेलियर्स और ट्रेजेडी. और तुम लोग अब तक क्या कर रहे थे? ट्रेजेडीज. इवन कोई सक्सेसफुल पर्सन है ना वो भी अपने सक्सेस में से भी ट्रेजेडी ढूंढ लाता है. बस खाली कितना होता है 100 करोड़ का टर्नओवर हुआ. 100 करोड़ कम होते हैं क्या? हाँ सिद्धार्थ कहाँ गया ये रहा. 100 करोड़ कम होते हैं क्या? नहीं होते ना. मेरे को तो गिनने भी नहीं आते इतने. मेरे तो 50,000 में भी गड़बड़ हो जाती है. 100 करोड़ जब कम नहीं होते लेकिन फिर भी व्हाट अ सक्सेस लाइफ में. कहाँ तो हम लोग 10-10 रुपए दूसरों से मांगते थे. 100-100 रुपए के लिए दूसरों से कुछ ना कुछ करा करते थे. कोई ना कोई तिगड़म लगाया करते थे कि मूवी देखने जाना है. और कहाँ आज क्रोध्स एंड क्रोध्स आर इनटू अ पॉकेट. पॉकेट नहीं बैंक के पॉकेट में है. आज बैंक ही इंजॉय करता है तुम्हारा पैसा. तुम थोड़ी इंजॉय करते हो या तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चे इंजॉय करेंगे. तुम तो स्ट्रेस में पूरी जिंदगी को जियो वो अंकल. तुम्हारे बच्चे इंजॉय करेंगे तुम्हारे पैसों को. बट पीपल मेक tragedies out of success and a successful person is that who make comedy out of his failures, who learns from his failure. And when you have learned from your failure, it is an experience, it is a success, it can no more be labeled as failure, isn't it? So angry man recognizing his or her anger, coming to mindful breathing, then recognizing cause and then compassionate communication. कितना सिंपल है. 2.5 दिन लगे, 2 दिन लग गए तुम्हें समझने में. तुम्हें ये बुकलेट दी होती तो तुम नहीं समझ जाते. सारा घर पे सब कुछ तो लिखा है. इनफैक्ट इस बार तो मैं सोच रही थी आई हैव रिटन सो मेनी थिंग्स इन टू बुक एंड आई हैव मैंशनड इट सो क्लियरली अलॉन्ग विद एग्जाम्पल्स ऑल्सो
कॉज एंड इफेक्ट में सब जगह एग्जाम्पल डाल डाल के मैंने हर चीज़ को लिखा। तो मैं इस बार सोच रही थी, उसको पार्थ को कह रही थी, इस बार तो कुछ है ही नहीं समझाने जैसा पार्थ। तो कहते मम्मी आप रहने दो, मुझे मालूम है कि इसके बावजूद भी आप कितना बोलोगे, आई हैव द एक्सपीरियंस। आई थॉट एवरीथिंग इज सो क्लियर इन इट सेल्फ। लेकिन अगर तुम सोचो ये किताबें तुम्हें ऐसे दे दी जाती, कुड यू गैदर दीज मीनिंग्स एंड दीज एक्सपीरियंसिस फ्रॉम इट? वाई यू नीड समवन टू मेक यू अंडरस्टैंड दिस थिंग? वाई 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 यू नीड अ लिविंग मास्टर? वो तनवीद का था ना पहले दिन का डायलॉग सारा, वाई यू नीड अ लिविंग मास्टर? ये किताब बड़ी टफ है क्या? टफ है नहीं, देन वाई कांट यू अंडरस्टैंड इट टेकिंग दिस बुकलेट्स एट योर होम? इतना लंबा चौड़ा स्ट्रेस नहीं, खर्चा नहीं, इतना अरेंजमेंट्स नहीं, कुछ नहीं, आराम से घर पर बैठो और पढ़ लेते। आई थिंक आधे घंटे में किताब अवनीश की तो खत्म हो जाएगी। नहीं, अवनीश इज अ फास्ट रीडर, आधे घंटे में ही ये किताब पढ़ के छोड़ देगा। लेकिन क्या तुम इतना इसमें से निकाल पाते उस टाइम? अखी निकाल पाते? वाई देन वाई यू नीड अ मास्टर? वाई यू नीड समवन हु टीचेज यू दिस सिंपल बुकलेट? सिंपल बुकलेट व्हेन ऑल द इमोशंस बिलोंग्स टू यू। मेरा तो कुछ मैंने डाला ही नहीं, तुम्हारा एंगर, तुम्हारी फ्रस्ट्रेशन, तुम्हारे ट्रेट सारे नेगेटिव, तुम्हारा वॉयलेंस, सब कुछ तुम्हारा है, और फिर भी उस तुम्हारी हर चीज़ को समझाने के लिए तुम्हें मेरी ज़रूरत है। वाई वाई यू नीड अ मास्टर? कंपैशनेट कम्युनिकेशन, यस, बिकॉज वी आर फुल ऑफ एंगर, यस, बिकॉज मनीष जी हाँ दैट इज नेक्स्ट चैप्टर, तुम अभी से पोल मत खोलो। सेवन एट इज सबकॉन्शियस, बट देन हाउ डू यू रिलेट इट? यस कृष्मा, कोई आके बाहर से पिंच करता है तो ओके, दे आर शोइंग यू मिरर एक्चुअली। हाँ वो पोपट वाली कहानी तुम्हें याद है ना, मिरर शो करते। हाँ हाँ कम ऑन। सो स्वीट, मेडिटेशन नहीं कर और समझ लेते। अच्छा मेडिटेशन की तो मैं सीडी भेज दूंगी तुम्हें, डोंट वरी। लेकिन ये किताब समझ जाते, किताब समझ जाते, द वे वी हैव डिराइव्ड इट, कैन यू डू इट एट होम ऑल्सो? वो किसी की भी, इट्स नॉट दैट यू नीड माई हेल्प ओनली, बट यू नीड समवन टू हेल्प यू, एंड हु शुड बी दिस समवन? मेरा क्वेश्चन खाली इतना है, ये लिविंग मास्टर कहो कुछ भी कहो, बट हु शुड बी दैट समवन जिसकी हेल्प से तुम ये किताब समझ पाओगे? यस एनी अदर आंसर फ्रॉम दिस साइड? सदगुरु, जिसने एक्सपीरियंस किया, गुड, या वेरी गुड। विकिपीडिया सेज दिस थिंग दैट अ मैन कैन लर्न ओनली फ्रॉम मैन नॉट बुक्स, बिकॉज अदरवाइज देर वॉज नो नीड ऑफ सो मेनी स्कूल्स एंड टीचर्स अराउंड। यस इट्स इनसाइड स्पिरिट, हुज इनसाइड स्पिरिट? किसका लिखा हुआ तुम्हारे दिल तक पहुंचेगा? जब उसका स्पिरिट थोड़ा प्योर हो या थोड़ा एलिवेटेड हो तब। एनीबडी एल्स? हाँ, यू डोंट नो द आर्ट ऑफ लिविंग, सो यू हैव टू लर्न इट फ्रॉम समबडी। You all have art of reading, you all have art of reading English, you all know everything, but enough wisdom, very true, you don't have enough wisdom. Knowledge bahut hai lekin wisdom nahi hai. Knowledge is a piece of information and wisdom is also a piece of information which is complemented with transformation. The difference between knowledge and wisdom is that knowledge you can gain from books, but wisdom you can gain only from a living master. Because knowledge is in words, but wisdom is when words are complemented with implementation, some transformation, it becomes wisdom. Anybody else? Anybody else? All over? Yes. Haan? Haan, itni der tum baith hi nahi paate. इतने इतने घंटे पकड़ के तुम लोग बैठते ही नहीं, धैर्य ही नहीं है। सही बात है, धैर्य नहीं है। मैन कैन लर्न ओनली फ्रॉम मैन, वेरी ट्रू। इस लड़की ने बहुत अच्छे से सुनी है उस दिन की तन्वी की सारी स्पीच। विकिपीडिया सेज मैन कैन लर्न ओनली
थ्रू मैन, और उसमें आगे एक और सेंटेंस बोला था, एंड देयर फोर गॉड वर्क्स देयर वेज थ्रू दीज मैन मैसेंजर्स. गॉड वर्क देयर वेज. हु इज गॉड? आई एम नो गॉड इज नो वेयर इन देयर. गॉड इज समवेयर इनसाइड यू. द प्योर फॉर्म, जिसने एक्सपीरियंस किया है ना, उसकी बात का कुछ असर होगा. ये बात याद रखना तुम. जिसने एक्सपीरियंस नहीं किया, जिसके पास खाली नॉलेज है, विजडम नहीं है, उसकी बात तुम तक पहुंच नहीं पाएगी. तुम्हारे कानों तक तो पहुंच जाएगी, बट तुम्हारे हृदय को छू नहीं पाएगी. इट कैन नेवर टच योर हार्ट. देयरफॉर यू नीड समवन हु हैज एक्सपीरियंस दीज वर्ड्स. ये लिखे चाहे हैं, लेकिन लिखने के साथ इसके पीछे पूरा एक्सपीरियंशियल ऑर्डर है जिसके पास, वही तुम्हें इसका ट्रू मीनिंग बता सकता है. देयरफॉर यू ऑलवेज नीड अ लिविंग मास्टर, एस्पेशली व्हेन यू आर गोइंग इनटू अननोन फोर्सेस ऑफ स्पिरिचुअलिटी. वर्ल्डली फोर्सेस तो फिर भी समझ आ जाएंगे, क्योंकि आइंस्टीन ने जो डेरिवेशन की या न्यूटन ने जो लॉज ऑफ फोर्स दिए, जिसने न्यूटन ने दिए, तो आगे की जो जर्नी है ना, वो न्यूटन के लॉस को एज अ बेस मानकर ही आगे चली जाएगी. अगर न्यूटन ने फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, ऐसा था ना कुछ, फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन दे दिया है, तो आगे की जो इन्वेंशंस एंड डिस्कवरीज होगी, वो इस बात को तो यहाँ पर मान के ही चलेगा कि फोर्स का मतलब मास इनटू एक्सेलरेशन. अब आगे चलो. इन वर्ल्डली मैटर्स क्या होता है कि कोई भी डिस्कवरी हुई है तो आगे तुम उसके आगे से कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन स्पिरिचुअल मैटर्स के अंदर किसी ने डिस्कवर किया है, महावीर ने डिस्कवर किया है कि आत्मा ही परमात्मा है या मैं ही शुद्धता का धाम हूँ, उन्होंने ये डिस्कवर किया है, गॉड मैनिफेस्ट थ्रू ह्यूमन बींग्स देमसेल्व्स, ये किसी ने एक्सपीरियंस करके लिखा है, तो योर जर्नी डोंट बिगिन फ्रॉम दिस पॉइंट, बट योर जर्नी शुड बिगिन फ्रॉम दिस साइड, अंदर की तरफ, जहाँ पर किसी ने कोई रिविलेशन की है, तुम उस पर फेथ करके शुरू तो तुम्हें वापस जीरो से ही करना पड़ेगा. वहाँ पर तुम शुरू 10 से कर सकते हो. आइंस्टीन की इक्वेशन ले लो, थियोरी ऑफ रिलेटिविटी, ई इज इक्वल टू एम सी स्क्वेयर. तो आगे जितनी भी रिलेटिव थियोरीज जितनी भी आती गई आइंस्टाइन के लॉज के अकॉर्डिंगली, वो सब ने ई इज इक्वल टू एम सी स्क्वेयर को डिफाइन कर दिया, उसको एज अ बेस माना. लेकिन यहाँ पर हर किसी को अपनी यात्रा वापस जीरो से, वापस वन से ही शुरू करनी पड़ती है. यू कैन नॉट टेक द हेल्प ऑफ अदर्स नॉलेज. यू हैव टू बिगिन योर जर्नी ऑल फ्रॉम द स्टेप वन through yourself only. So you need a living master who can help you go back to that start point again. Because तुम्हारा ego और तुम्हारा अहंकार इतना आगे जा चुका है कि हम तो सालों से शिविर अटेंड करते आए हैं, हमने कितने संतों की शिविर अटेंड की है, हमने कितने कितने टेलीविजन प्रोग्राम्स देखे हैं, हमने तो बहुत कुछ सुना है, बट स्टिल इफ यू हैव नॉट एक्सपीरियंस्ड योर सोल, इफ यू हैव नॉट एक्सपीरियंस दैट अनकंडीशनल अनमैच्ड हैप्पीनेस, यू हैव नॉट बिगन योर जर्नी. तुम्हें जर्नी शुरू करनी पड़ेगी जीरो से ही. एवरी टाइम द जर्नी हैज़ टू बी स्टार्ट अप फ्रेश, नॉट फ्रॉम वेयर यू हैव लेफ्ट और समबडी हैज लेफ्ट. ओके, देयरफॉर यू नीड अ लिविंग मास्टर टू मोटिवेट यू टू बिगिन योर ओन जर्नी. आज चाहे हम कितना भी बोल लें, लेकिन टिल द टाइम इट बिकम्स योर एक्सपीरियंस, दीज आर ओनली माई वर्ड्स बोरोड बाई यू. But the moment it will become your experience, they become your words. Be sure that you have to begin your journey from step zero, shunya. So we go to meditation, slip into sleep. हाँ बोल रही है देविका, slip into sleep. चलो, a small experience, छोटा सा. आज क्या हो रहा है सब लोगों को, पैर दुख रहे हैं तो पैरों को रिलीज कराते हैं. हाँ, पैर क्या हो रहा है, पैर दुख रहे हैं. और भी कुछ है? हाँ, बैक दुख रहा है. चलो, तो आज दर्द को रिलीज करो. दर्द वर्द रिलीज नहीं होने वाला, मैं पहले बोल दूं तुम लोगों को. Just we will go into rhythmic pattern and you will feel released, that's for sure.